بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, dear students. Welcome again in online class. This is class 5th, subject essays and lecture number 10. First of all, we want to read. So come to the book, page number 17. Animals and people. Desert may be dry and unwelcoming for people, but they are not without animal life. Lizards, snakes, scorpions, foxes, gerbils, hedgehogs, insects, and birds live in the deserts. In Australia, there are kangaroos and wallabies. In the Thar Arabian and Sahara Desert, camels are used to transport goods and people. The camel is known as the sheep of the desert because it can travel for many miles across the sand. It can store water for a long time, so it does not need to drink often. Its flat padded feet do not sink into the sand. Its long eyelashes protect its eye from the sand. It can also close its nostrils to keep the sand out. In these ways, it is adapted to life in the desert. The human population of desert regions is very low. The harsh climate, lack of vegetation and water, and the mostly undeveloped land do not attract people to settle there. Mostly nomadic tribes like the Bedouin in Arabia, the Tuareg in the Western Sahara, or the Bushmen of the Kalahari live in these areas. A desert country. Saudi Arabia is a country that lies almost entirely within a desert. Today, it is one of the most developed countries in the Middle East. This has been possible because in Saudi Arabia, as in many other desert countries, there are vast amount of oil. Oil is the source of energy for industry, transport, and power. Everyone needs oil. Saudi Arabia sells its oil all over the world, and with the money it gets, it is able to improve the life of its people. In some part of the country, there is cultivation where the land is fertile. There are no large rivers in Arabia, but only seasonal streams. Water from underground sources is pumped up and distributed. In other places, salty seawater is desalinated to make fresh water to be used by the people. Waste water is also recycled and used for sanitation and irrigation. रीडिंग के बाद बोर्ड की तरफ आते ही जो टॉपिक्स हमने पढ़े उनमें पहला टॉपिक था एनिमल्स एंड पीपल, और उसके बाद दूसरा टॉपिक हमने पढ़ा था अ डेजर्ट कंट्री. आप लोगों ने पढ़ा कि डेजर्ट एरिया में किस किस्म के जानवर और लोग होते हैं, तो इनका मुख्तसर जिक्र यहां पे करते हैं कि अगरचे डेजर्ट एरिया बे आबो गया इलाका होता है, लोगों की भी वहां
में कमी होती है, लेकिन उसके बावजूद कम तदाद में लोग और जानवर वगैरह वहाँ पे पाए जाते हैं। जानवरों में जैसा कि लिजर्ड, स्नैक, लिजर्ड आप जानते हैं छिपकली को कहते हैं, स्नैक्स, स्कॉर्पियन, बिच्छू, फॉक्सेस, इंसेक्ट्स भी होते हैं, हशरात, कीड़े मकोड़े, जिस तरह ये स्कॉर्पियंस या मच्छर, लाल बैग जैसे काक्रोच वगैरह हम कहते हैं, इसके अलावा और बहुत सारे हैं, प्लस बर्ड भी पाए जाते हैं वहाँ पे। ये जो हमने यहाँ पे पढ़े, इसके अलावा और भी आप लोगों ने तफसील के साथ बुक में पढ़े कि किस किस्म के जानवर वहाँ पे पाए जाते हैं। इनके जिस्म वगैरह अल्लाह ताला ने वैसे ही बनाए होते हैं कि वो वहाँ पे सख्त माहौल में ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद कुछ तादाद में लोग भी वहाँ पे रहते हैं, ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल यानी वीरान जगह है। वहाँ पे जो लोग रहते हैं वो नोमैडिक टाइप के होते हैं, यानी खानाबदोश। अच्छा, अब खानाबदोश लोग कौन होते हैं? वो लोग जो खुराक या पानी या रोजगार के लिए अपनी जगह तब्दील करते रहते हों रहने के लिए, वो नोमैडिक ट्राइब्स के कबीले हैं। इसमें बिडोय ये कबीला है जो कि सऊदी अरेबिया में है, वहाँ पे उनको ये नाम दिया जाता है। इसी किस्म का ये तारिक ये कबीला है, ये सहारा में या सहराए आजम जिसे आप कहते हैं उर्दू में, ये अफ्रीका में है, सबसे बड़ा दुनिया का सहरा है, तो वेस्टर्न सहारा में इसे तौरिक के नाम से याद किया जाता है। अच्छा, एनिमल्स और पीपल वाले टॉपिक के बाद दूसरा टॉपिक हमने पढ़ा था अ डेजर्ट कंट्री, यानी ये अभी आपको बताते हैं कि डेजर्ट एरिया में कुछ ऐसे इलाके भी होते हैं जो खुशहाल इलाके हम कहते हैं, वहाँ पे लोग रह सकते हैं, तरक्की कर सकते हैं, जिस तरह यहाँ पे उन्होंने जिक्र किया है कि सऊदी अरेबिया डेजर्ट कंट्री का एक एग्जांपल है। अब ये नहीं कि ये सिर्फ दुनिया में एक डेजर्टेड कंट्री है, पूरे अरब लीग में, अरब लीग का मतलब जो हमारे मशरिकी वस्ता जैसे हम उर्दू में कहते हैं, इसमें तमाम अरब ममालिक, यमन, ओमान, बहरीन, सऊदी अरेबिया वगैरह ये शामिल है, और इसके अलावा अफ्रीका में भी लीबिया, तीवनिस, मराकश वगैरह, ये भी डिजर्टेड कंट्रीज हैं। तो ये डिजर्टेड कंट्री तेल की पैदावार के लिहाज से इंतहाई मालामाल है, ये आप लोगों ने यहाँ पे पढ़ा, और उस तेल की वजह से चूंकि ये तेल पूरी दुनिया की ज़रूरत है, हम घरों में भी इस्तेमाल करते हैं, गाड़ियों में भी इस्तेमाल करते हैं, इससे हम कारखाने भी चलाते हैं, तो ये पूरी दुनिया की ज़रूरत बन चुकी है। तो सबसे ज़्यादा तेल पैदा करने वाला मुल्क भी सऊदी अरेबिया है, तो यहाँ पे उन्होंने सऊदी अरब की एग्जांपल इसलिए दी है, और सऊदी अरब ने अपने मुल्क को चलाने के लिए मुख्तलिफ ममालिक से वर्कर्स वगैरह अपने मुल्क में जमा किया है, जिसके ज़रिए से वो अपने मुल्क को चलाते हैं। तो यह तक का भी है, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आपको इन दोनों टॉपिक्स में कोई मसला हो तो आप हमारे साथ व्हाट्सएप में शेयर कर सकते हैं। वस्सलाम। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यन्फ़अना وزدنا علماً.